नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं तो ठीक हूँ और आशा करूँगा कि आप भी सब ठीक होंगे। आप फिर एक लाया हूँ खांसी का घरेलू उपाय। हमने भी पीछे एक वीडियो डाली थी जिसमें पथरी का घरेलू उपाय बताया था, जिसमें 40 दिन की दवाई खाने के बाद पथरी आराम से घुल के निकल जाती है। तो हमारे भाई ने एक ने कमेंट किया था कि भाई उससे हमें पथरी में आराम है। ये कमेंट हमें समीर भाई ने भेजा था बिहार से, और उन्होंने पूछा कि खांसी के लिए कोई दवाई बताइए, क्योंकि वो डॉक्टरों को दिखाते दिखाते बहुत परेशान हो गए। काफ़ी डॉक्टर बदले लेकिन उन्हें खांसी में आराम नहीं मिल रहा। तो आज हम एक आपको घास लेकर आए हैं जो कि खांसी के लिए बहुत बेनिफिट देने वाली घास है, और ये यूज़ करी हुई है, हमारी आजमाई हुई है, इसीलिए हम आपके सामने अब शेयर करते हैं। आपको हम दिखा रहे हैं उसका फ़ोटो। इसे चिड़चिटा भी बोलते हैं, कुछ जगह देहाती भाषा में कुत्ता घास भी बोलते हैं। इसके कई नामों से इसे जाना जाता है, लेकिन मैं इसका आपको फ़ोटो दिखा रहा हूँ, पत्ते भी दिखा रहा हूँ। एक छोटा सा पत्ता, मैं इसकी बाल काट के लाया हूँ। ये बाल जो है आप इसके पास को अगर निकल जाओ तो ये कपड़ों से चिपक जाता है। जब ये कपड़ों से चिपक जाता है तो इसे कुत्ता घास भी कहा जाता है। इसका क्या करना है दोस्तों, इसको ये देखो डंडी है, इस पर से हम इसको छुटा रहे हैं। इसको हम छुटा रहे हैं, देखो ये इस तरीके के निकल रहा है, ये कांटा निकल रहा है इसका। इस कांटे को हम इकट्ठा कर लेंगे थोड़ा सा, और गर्म तवे पे इसको डालेंगे, धीमी आंच से इसको भूनेंगे। जब ये भुन जाएगा तो इसे किसी पत्थर से, उसी तवे पे किसी पत्थर से इसको पीस लेंगे, इसका पाउडर बना लेंगे। काला काला पाउडर हो जाएगा, काला काला पाउडर हो जाएगा। और उसे 1 चम्मच शहद में, 1 चम्मच शहद ले लो। 1 चम्मच शहद में माचिस की तिल्ली से 2 बार थोड़ा थोड़ा लेकर उस 1 चम्मच शहद में मिश्रण कर लीजिए। सुबह को बासी मुँह खाने कुल्ला करने के बाद खाएं, मुँह हाथ धो के मंजन करके उसके बाद खाएं। और खाने के उपरांत चाय, पानी, दूध कोई भी चीज़ ना खाएं, कम से कम 15 मिनट, और ज़्यादा से ज़्यादा आधा घंटा अगर रोक लें तो बहुत बेस्ट है, लेकिन 15 मिनट तो इसके लिए आपको ज़रूरी है। क्योंकि 15 मिनट अगर आप रोक लेंगे तो गले में जो इसकी दवाई का असर है वो गले में आपके चिपकेगा। चिपकने के बाद में वो खांसी के जो कीटाणु हैं उन्हें ख़त्म करेगा, बलगम को ख़त्म करेगा। और शाम को खाना खाने के आधे घंटे के बाद गला साफ करके उसे खाएं, और फिर कुछ ना खाएं, ऐसे ही सो जाए। सब खाने से निर्मित होकर इसे खाएं। और दोस्तों दूसरी चीज़ लाया हूँ मैं, इसको बोलते हैं सफ़ेद वाली मिर्च, दखनी मिर्च भी कहा जाता है इसको। इसके 10 दाने ले लें। देखो ये मैं आपको फ़ोटो दिखा रहा हूँ इसका। 10 दाने लेने के बाद में इसे पीस लें, चकला पे रख लें, जिस पर रोटी बेलते हैं, पटा बेलंदर भी बोलते हैं, चकला बेलन भी बोलते हैं, और बेलन की सहायता से इसको बारीक कर लें। और दूध की रबड़ी आती है, रबड़ी ले लें 50 ग्राम, या फिर आधा लीटर दूध ले लें, उसे कढ़ाई में डाल के खूब बना लें रबड़ी को, और उसमें इसको मिलाकर सुबह शाम खाएं। 4 से 5 दिन में कितनी भी कर्री खांसी हो, कितनी भयानक खांसी हो, तुरंत आराम आपको लगेगा। ये हमारी तरफ से है। धन्यवाद दोस्तों। अगर बात अच्छी लगी हो, दवाई कवर अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना। चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। हम ऐसे ऐसे नुस्खे लेकर आते हैं जहाँ दवाई कम काम करती है, नुस्खे ज़्यादा काम कर जाते हैं। कभी कभी डॉक्टर काम तो करते ही हैं खैर, लेकिन डॉक्टरों की दवाई के साथ अगर नुस्खा लें तो हमें जल्दी रिलीफ मिल जाता है। जय श्री राम।